मानव कोचिंग द्वारा सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भारतीय इतिहास से महत्वपूर्ण प्रश्न। 1025-26 के दौरान सोमनाथ मंदिर की लूट किसने की? ऑप्शन ए मोहम्मद बिन कासिम, ऑप्शन बी महमूद गजनबी, ऑप्शन सी मोहम्मद गौरी, ऑप्शन डी बाबर। 10 सेकंड में उत्तर दीजिए। दोस्तों, आशा करते हैं हमारे द्वारा जो प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं आप उनका निरंतर अभ्यास कर रहे होंगे। इसी प्रकार अन्य प्रश्नों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी महमूद गजनबी।